हेलो दोस्तों, मेरा नाम है अक्षय और मैं अपने छोटे से गांव में रहता हूं। और ये रहा मेरा गांव छोटा सी। उसके बाद मैं सुबह चल जाता हूं अपने काम पर। मुझे जाना अपने ताऊ जी के घर। तो ये रहा मेरा ट्रैक्टर। मैं जो है ये अपने घर वापस ले जाना है। तो मैं इसको पैक कर दिया इसके साथ वाले। तो अब इसको मैं लेके घर आधे रास्ते में पहुँच चुका हूँ। और यहाँ कुछ ऐसा दिख रहा है। तो ये अभी मैं इसको लेके घर पहुँच चुका हूँ। और साथ में हमारी गाँव का कहते हैं ये इसको तैयार करना है। हम मुझे मिलते हैं फिर अगली वीडियो में।